आपको भी ऐसा इफेक्ट डाउनलोड करना ही है, तभी इस मेरे वीडियो पे आए हैं लोग। तो चलिए भाई, मैं फटाफट से इस वीडियो को और चलते हैं। तो भाई आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब एंड लाइक अवश्य कर दे। मेरा भाई बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। तो चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो की ओर जाने से पहले आपको यह बताना ज़रूरी है कि यहाँ पर मेरे चैनल पर बहुत सारे कॉमेडी उपलब्ध है, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिए, इस वीडियो को सॉन्ग को सबसे पहले जाने के लिए पहले आपको क्रोम पे जाना चाहिए। क्रोम पे जैसे ही जाइएगा भाई, मैं यहाँ पर वेबसाइट खोल चुका था। यहाँ पर कट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मिक्स किट डाउनलोड करना है, मिक्स किट लिखना है। मिक्स किट सर्च करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। मिक्स किट यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर मिक्स किट लिखा गया है। मिक्स किट पर सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। देखिए यहाँ पर मिक्स किट, यहाँ पर स्टॉक वीडियो है, स्टॉक म्यूजिक है, साउंड इफेक्ट है, वीडियो टेम्पलेट्स है। तो आपको अगर साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो यहाँ पर चलाएँ साउंड इफेक्ट पे। साउंड इफेक्ट पे मैं क्लिक कर दिया तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का साउंड इफेक्ट आपके सामने आएगा दोस्त, देख सकते हैं। नेटवर्क थोड़ा स्लो है दोस्त, नेटवर्क थोड़ा स्लो है इसलिए नहीं चल पा रहा है। चलेगा भाई, लाइक ज़रूर करिएगा भाई। देखिए कुछ इस प्रकार का, ये देखिए इसमें अभी नेट स्लो है। ये देखिए इसको सर्च करिएगा, जैसे कि मैं फाइट वाला चाहता हूँ तो ये फाइट आ गया। यहाँ पर फाइट क्लिक कर देना है, फाइट पे। तो ये देखिए फाइट का कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। ये देखिए फाइट का ऐसा इंटरफेस आएगा फाइट का। यहाँ पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको डाउनलोड कर भी दिखाऊंगा दोस्त। ये देखिए जैसे मुझे ये सॉन्ग अच्छा लग रहा है। देखिए चल ही नहीं रहा दोस्त कोई। चलो ये देखिए ये वाला इस पर डाउनलोड करने के बाद आपको वहाँ ऊपर में डाउनलोड हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड देखिए, डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पर देख सकते हैं।